दोस्तों ये इनोवा का फ्रंट व्हील बेरिंग है। देखिए कैसे ख़राब हो गया है, पूरा ड्राई जो हो के इसका अंदर वाला जो बॉल है वो पूरा फट गया है। फटने का कारण जो है पूरा टायर से आवाज़ आ रहा था, कट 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 ऐसे आवाज़ आ रहा था। ठीक है दोस्तों, तो आप ये सोच रहे हैं कि बेरिंग कैसे टूट गया, तो हम आपको बता रहे हैं ये बेरिंग कैसे टूटता है। मान लीजिए कि आप बेरिंग लगाते हैं, उसके अंदर जो है ग्रीस रहता है, बेरिंग का अंदर जो है ना ग्रीस रहता है, कंपनी ग्रीस देता है। जब गाड़ी चलता है तो क्या होता है कि जो बेरिंग है हीट होता है, तो हीट होने का कारण जो क्या होता है कि बेरिंग का अंदर का जितना भी ग्रीस है वो सूख जाता है। सूखने का कारण जो है वो बेरिंग का जो बॉल है वो फट जाता है। जब वो ग्रीस सूख जाता है तो उसमें जंग लगना शुरू होता है, और जंग लगने के कारण जो वो फट जाता है। ठीक है दोस्तों, तो आपका भी चक्का से आवाज़ आ रहा है तो घबराएं नहीं, नज़दीकी गैरेज में जाके दिखा लें। ठीक है दोस्तों।